बटुक फोड़ो फोड़ो। रियांशी तो फोड़न नहीं दे रही छोटे बच्चों को तो। बटुक फोड़ना जोर से, रुक जा रियांशी है तो फोड़ना। रियांशी पे रहना नहीं नहीं घबरा है वो। हमने बटुक को फोड़ लेना है। तो आपने छाने फोड़ दिए। आपने बेगा तो नहीं तो फोड़ने दे। पिन दे दे, पिन से फोड़ेगा। पिन दे दे, उससे फूट नहीं रहे सही। पिन दे दो। हो गया बटुक को दे दे, केसपी को दे दे। इससे फोड़, चल फोड़ दे। हाँ फोड़ो। अरे दे दो बेटा, और दूंगी आपको, और दूंगी अभी। दे दे भैया, दे दे और दे दूंगी, ज्यादा केसपी भी आ जाओ। फोड़ो बटुक फोड़ो। मम्मा ये बलून ले लो, एक बलून। अभी रुक जा। अरे डांटो नहीं। अरे डांट ये फोड़ अरे कितने सारे फोड़ लिए। हां जा बात बताना। अरे जान तो बता फोड़ो। बच्चों को जितना मनाओ ना उतना करना। ये फोड़ दिया। अब दीदी को दो, दीदी फोड़ेगी एक। हाँ। फोड़ दिया ये। आप फोड़ेंगे? वैसे डर लगता है। वो तो सीधी डरता है ना भाई। इधर को मुंह करके इधर इधर मुंह करके। हाँ फोड़ो, अब फोड़ो।